मैं शक्ल से बिल्कुल नहीं लगता कि जो मंदिर जाता हूँगा, बट मेरी बड़ी बहन जो है वो मुझे यूजली टेम्पल लेके जाती है ट्यूसडे को सिद्धि विनायक वॉक करके. सो यू नो वंस व्हाट हैपेंड वाज आई वाज विद हर एंड वॉकिंग टू सिद्धि विनायक एंड देयर वाज अ ह्यूज लाइन और उसने मुझसे कहा कि पुश करके आगे निकलना जरूरी है वरना दर्शन नहीं होंगे. एंड आई थिंक दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट इन लाइफ. धक्का देना पड़े, पुश करना पड़े, यू हैव टू मूव अहेड बिकॉज इफ यू डोंट you will be lagging behind. That's the truth of life. And I think that's what I learned that day. Har saal, har mahine, har din, Bombay mein itne log aate hain, itne youngsters aate hain, they want to make it big. They want to make it big in whatever field that they come for. Very few are able to achieve success. Aaj ke jo hamare do guests hain for tonight are people who have set benchmark in the careers that they have taken up. Our first guest tonight is Himansh Kohli. How are you? शकल पे मत जाइए, जितनी भोली है उतना ये टोटली डिजर्व करते हैं बैड कंपनी में आने के लिए. बिल्कुल सही बोला है. बिल्कुल ना. Exactly. Just take a seat. Oh, thanks. Mr. Kohli, कैसे हैं आप? I am doing very good. Obviously, you'll be doing very good because I think सबसे सक्सेसफुल डेब्यू बाय द यंगेस्ट एक्टर दैट ईयर. क्या फीलिंग थी? आई थिंक डेब्यू करने से पहले तो काफ़ी डर लग रहा था क्योंकि इट वॉज अ वेरी बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन माई शोल्डर्स. एक्चुअली ना अंदर से दिल धड़क रहा था बहुत ज़्यादा. आई रिमेंबर ऑन द वेरी फ्राइडे आई आस्क्ड माई पेरेंट्स अगर इसमें कुछ गड़बड़ होगी तो. सो माई पेरेंट्स वर लाइक डोंट वरी, थिंग्स हैव बीन गोइंग स्मूथ, तो और अच्छा होगा और अगर अभी नहीं तो नेक्स्ट कर लेंगे, आगे कर लेंगे. सो आई थिंक दैट थिंग रियली पुश्ड मी कि चल ठीक है यार कोई नहीं, just go with the flow. Go with the flow. But did you expect that Yaariya would become one of the biggest hit film of that year? Yaar, I think kabhi bhi hum log kuch karte hain to usse thoda bahut to expect karte hi hain. Ki for example if I have signed Yaariya before to maine usse pehle hi soch liya tha ki yaar isse kuch na kuch acha to zarur hoga. So initially we were little sure of things ki haan yaar it's a very youth centric movie. T series is the one to provide the music. So I felt ki hum kahin na kahin music mein to bilkul safe hands mein hain. And when I got to know about the cinematographer Sameer Arya, so then I was like ki okay this one is a very experienced cinematographer. And I've seen his work. Fabulous work it is. So I felt yes, the film looked beautiful. The visuals were amazing. But honestly, I did not expect the film to become one of the biggest hits. I was expecting ek young film hai, log dekhne jayenge, unko maza aayega, music acha hai. But for it to have the box office opening that it did, it surprised everyone. It really did because it not only was a opening that would have beaten any other actor's opening that year, but also somehow it wasn't expected because it was a first time director. Newcomers completely. So obviously it took the whole box office by storm. Wherever you see, it's the newcomers now. In every field, direction, camera, music. You're being too modest. Agar tum really dekhoge, there are only three television actors who've been able to do a transition into films decently. There's Sushant Singh Rajput, who did that with Kai Poche. Jai Bhanushali, who did this with the Hate Story, and you, who did that with Yaariya. But not everyone is able to have that transition beautifully. So I think you'll have to give all yourselves a pat in the back because it is because of you that all the television actors now have a open door where they can be welcomed into the film industry, which is very nice. How old are you now? I have just turned 25. You are 25 years old now. You're grown up. When? How old were you when I first met you? I think मैं life में जब पहली बारी Bombay आया था, तो एक audition दिया था, वो भी मैंने आप ही को audition दिया था. And I got rejected then. Absolutely, I remember. I rejected Himansh Kohli. And not once, twice I believe. दो बार reject करने के बाद. सपने सब टूट गए. सपने सब टूट गए. Yeah. And you called for हमसे हैं life back again. Yes. Yes. Eventually. Your film Yaariya was the one of the biggest hits the year it released. Yaariya is extremely important word because our second guest that we are calling today has a lot of connection with Yaariya. You have Yaariya and the one we are calling next has something to do with Kaisi Ye Yaariya.
अब उस इंसान के बारे में अगर मैं बोलना चालू करूं तो सम वॉट ही इज गॉट अ सक्सेस रेशियो जस्ट लाइक योर्स. ही हैज हैड द मोस्ट अमेजिंग फीमेल फैन फॉलोइंग. उनका बर्थडे था लास्ट मंथ एंड लोग बर्थडे बनाते हैं, उनका बर्थडे मंथ बनाया गया था. Oh, wow. जिसकी वजह से एवरी डे ऑन द सेट्स ऑफ कैसी है यारियां यू यूज टू हैव तीन तीन बोरी बोरी एग्जैक्टली बोरी भर के गिफ्ट्स आते थे, जिसमें कि उनको लैपटॉप्स, बाइसिकल्स, फरारी के जैकेट्स टू आईफोन्स. मतलब वो दुकान खोल के बैठ जाएंगे तो जितना लोग कमाते हैं वो ऐसे ही बांट सकते हैं. आई रिमेंबर देवर ऑल ऑफ अस स्टैंडिंग इन लाइन आउटसाइड हिज वैनिटी बिकॉज देवर परफ्यूम्स इन अब्यूंडेंस. मतलब आफ्टर फोर डेज देवर 25 परफ्यूम्स केप्ट एंड ही वाज लाइक यही मेरा चॉइस है, द रेस्ट आई विल गिव इट टू माय फ्रेंड. सो ही वाज डिस्ट्रीब्यूटिंग परफ्यूम बॉटल्स. थोड़ा एक्स्ट्रा बचे तो मैंने भी यही बोला और बच्चे होंगे तो मैं ले लूंगा. एक्स्ट्रा आईफोन्स लैपटॉप्स. मतलब आई थिंक द क्रेजीनेस ऑफ द फैन फॉलोइंग is with Mr. Parth Samthan. Let's call him on stage. Very good. ladkiyon ke masiha Parth Samthan baithiye. So Parth, how do you feel being the center of attention in every girl's life? How do you feel that every teenage girl, at least 90% of the teenage girls want you to be their first? First what? First what? First what? First what? Be precise. Precise. They want you to be the first one in their life if Achha. They get a chance. Okay. To start with, yes, it feels great. Obviously, great feel hi hoga yaar. As in response, बहुत अच्छा रहा है शो को लेकर और शो अच्छा चला है और कैरेक्टर्स बहुत लोगों ने रिलेट कर पाए हैं तो उन लोगों को एक इन अ वे फैंटेसी. ज़ारा के कपड़ों पे तुम घूमते हो, हाँ, बेंटली तुम चलाते हो, रियल लाइफ में भी कैरेक्टर्स, रिलेशनशिप, फीलिंग्स यस, बहुत रिलेट कर पाए हैं टू एन एक्सटेंट. सो आपका एक और नया नाम है जो कि आई थिंक एक न्यूज चैनल ने दिया था. वो नाम है टीवी का इमरान हाशमी. ही मेक श्योर जो भी लड़की उस शो में घुसती है he has to smooch the girl. Okay, let me clarify. ye scene mein likh ke aata hai, theek hai? And so I just have to make sure that I justify. You are telling me that that is nothing to do with you telling the writer that ye bahut achhe bhai, please likh de. Of course. mujhe main to chahta hu yaar kam se kam ho, but yahan par unhone aisa bataya ki hamara show hi aisa hai ki bas isme aapko karna hi padega aur ye aapka kaam hai. Karna hi padega matlab kissing karna kaam hai. But actually yaar koi apne writer se ladai thoda na kar sakta hai, director se koi. Aap to bologe yariyan भी जो फिल्म है, आई थिंक यारिया नाम की जो भी बनाया जाता है टीवी या फिल्म उसमें यही किया जाता है. मेरे पास कुछ एग्जांपल्स हैं जो मैं आपको दोनों को दिखाना चाहता हूं. सो किससे शुरू करूं मैं? हिमांश हिमांश आपको दिखाएगा और सिखाएगा कि कैसे किया जाता है बीसी. ओह वाओ. आप कम है? आप इमरान हाशमी. अच्छा क्या क्या सिखा रहे हो तुम हमारी यंग जनरेशन को यार? एक्चुअली हमसे भी कहना चाहेंगे कि हम एक्सप्रेस योर फीलिंग. ये तुम पकड़ो, मैं ये पकड़ता हूँ. अच्छा, दोनों सीखो ये बेटर एंगल रहेगा. से क्या किया जाता है? हाँ, व्हाई? हम बस बता रहे हैं कि एक्सप्रेस योर फीलिंग्स, जो भी मन में आए करो, बिकॉज इट्स योर एज. आप 18 से बड़े प्ले कर रहे हैं. लड़की मिल जाए बस, सब कुछ जितना भी हो. एक सेकेंड, यहाँ पे सिर्फ किस हो रही है, उससे ज्यादा नहीं. हाँ. हो रहा जो तुमने एकदम से आगे का भी अजम्पशन लगा दी है. और मैं क्लियर भी करना चाहूंगा. हाँ. ये शो में कैरेक्टर ऐसा है कि वो ही इज डेटिंग दैट गर्ल सिंस पास्ट 7 years. यार एक किस तो बनता है ना. जो दूसरी वाली जो किस किया, जिसको मैंने तो सगाई भी कर दी थी यार उसके साथ. सगाई के बाद ही किस हुई? नहीं, वो उससे पहले ही हो गया. कमिटमेंट नाम की कोई चीज होती है. ओके,
कमिटमेंट वेट वापस करो ये वापस करो ये वापस करो तुम जरा इट्स एक्चुअली द वे टू कमिटमेंट से मुझे याद आया तुम्हारी गर्लफ्रेंड्स हैं दोनों की नहीं नहीं तुम्हारी भी तुम्हारी है नहीं कितने कमिटेड लोग हो यार सोच के नहीं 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 हां नहीं पक्का कॉन्फिडेंट हो ठीक है देखेगी तो क्या बोलोगे नहीं है नहीं है ओके चलो ठीक है लास्ट कब किस किया था यारियां यानी यारियां के बाद तुमने किसी लड़की को अभी तक किस नहीं किया नेक्स्ट मूवी का वेट कर रहा हूँ ना यार तो क्या तुम क्यों पिक्चरों में किस करते हो आई थिंक यार थोड़ा रियल परफॉर्मेंस आ जाती है ना अच्छा ऐसा जितना अंदर भरा होता है एक बार में निकाल देते हो कितने टेक्स हुए थे इसके आई रिमेंबर आई थिंक वन टेक में हो गया था यार वन टेक आर्टिस्ट हो तो वन टेक वेरी गुड आप विद यू हां सेम वन टेक One take. With all the five girls that you've kissed, one take. In the same show. हाँ, क्योंकि मैं बताना चाहूँगा यहाँ पर मैं तो स्क्रिप्ट को लेकर चल रहा था पर यहाँ पर लड़कियाँ बहुत डरी हुई थी कि उनको किस करोगे तो पता नहीं क्या होगा exactly उनको प्रेशर था कि क्या कैसे होगा नहीं होगा ये होगा तो मैंने तो इनफैक्ट डायरेक्टर के साथ डिस्कस भी किया था कि यहाँ पर यार सर मैं ऐसे करूँगा यहाँ से करूँगा तो आप टू शॉट लोगे तो आप क्लोज करोगे तो इसका ये करोगे इसका सर ने बोला भाई सुन यहाँ पर लड़की बहुत मुश्किल से मानी है एक ही टेक मिलेगा अच्छा कर ले गिव योर बेस्ट शॉट मैं सब तरह से एंगल लगा लूंगा तो शॉट्स आप लोग दोनों अच्छे देते हो यार मेरे पास तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये हो रही थी कि जहाँ पे मैं शूट कर रहा था तो वहाँ पे वेदर इश्यूज बहुत ज़्यादा थे एंड वी वर टाइम बाउंडेड सो आई थिंक आई वाज शूटिंग दिस वन इन केप टाउन एंड दैट वाज अ मैजिक आवर सीक्वेंस So I was precisely told by my director Himanshu that we have just That was a beautiful shot yeah between yeah. the तो मेरे को ये बोला गया था कि अगर ये एक शॉट में नहीं हुआ ना तो ये सीक्वेंस हट जाएगा okay. और आप ऐसा होने नहीं देते नहीं यार मैं एक ट्रू एक्टर हूँ ना यार तो अंदर से एक एक्टर की भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है अब डायरेक्टर ने इतना भरोसा किया है मुझ पर तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी अच्छे से मुझे बहुत मन है कि मैं पता करूं लड़कियों के दिमाग में क्या चल रहा था जब आपने किस किया बिफोर एंड आफ्टर बट आई एम श्योर व्हेन यू वर अबाउट टू किस दीज गर्ल्स व्हाट वाज योर रेजिम नहीं व्हाट वाज देयर रेजिम व्हाट वाज योर रेजिम मतलब क्या सुबह ब्रश करके माउथ वॉश करके बबल गम्स खा के आए थे कुछ प्लान किया था सेंटर फ्रेश फॉर यू व्हाट वाज योर टेल द यूथ व्हाट दे आर सपोज्ड टू डू बिफोर दे किस अ गर्ल प्लीज हैव सेंटर फ्रेश Please have some sort of mints. Please brush your teeth. Please make sure you don't have onions and garlic along with that. Yeah. Yes. So and then go for it. For that. What about you, Himanshu? I think, yaar, it's a moment jo kabhi bhi actually kabhi bhi ho sakta hai. So I'm sure hum log sab kuch na kuch toffee ya kuch to leke ghumte hain. Toffee. In fact, chocolates are also there mostly. So yeah, I think the aftertaste that you give her is will be very chocolatey after you've eaten chocolate and given her the chocolate kiss. Very nice. From there, we would like to get on to a very, very interesting segment. It's called the Yes and the No. It's for you. Yeah, this is for you. So I'm going to ask you a question. बहुत interesting questions है. आपको या तो yes करना है या no करना है. बहुत ही quick और fast करना है. हाँ. दोनों को. और जिसने भी ज़्यादा no's दिए, उसके सर पे चमाट पड़ेगी. चमाट. बार इससे पहले कि हम कभी हाँ कभी ना खेलें. That means yes or no game with Parth Samthan and Himanshu Kohli. We are going to take a short break and we'll be back in two minutes. Woo! Welcome back to Bad Company with two of the hottest good boys. One of them just had the best debut by any television actor. Last year on Yaariyan and the second is Parth Samthan, the hottest heartthrob on Indian television today. Welcome back to the show. So, Himanshu and Parth, कुछ बहुत ही interesting चीजें करने से और बातें करने से पहले let's play our yes or no game. So the game is very simple. I'm going to ask you a question. अगर आपको लगता है उसका जवाब yes है तो आप yes दिखाएंगे और no है तो no दिखाएंगे. If your friend's sister hits on you, yes? एक सीन आगे है क्या अच्छा कंप्लीट नहीं मतलब दोस्त की बहन यस एक सेकंड मैं तो मतलब ऐसे घुमा रहा हूं तुमने ये समझ लिया घुमाते घुमाते इफ योर फ्रेंड सिस्टर हिट्स ऑन यू वुड यू बी कीन ऑन हिटिंग हर बैक यस
एक सेकंड, मक्खी आई यार अब तुम, तुमने हिट कर दिया मक्खी से, ऐसा घूम गया मैंने मक्खी को हिट किए यहाँ पे, कहाँ पे पहुंच गया यार, एक सेकंड। क्या नाम उसका, उसका उसका नाम मक्खी था? नहीं थोड़ा सोचने तो दो यार। मखीजा। ओ ये देखो, ये मेरा नहीं, मैं भी एक मखीजा को जानता था। क्या नाम? नाम बोलूंगा तो बदनाम हो जाएगी बेचारी। ओके सॉरी, नेशनल टीवी। अच्छा हम तो मतलब, अरे यहाँ क्वेश्चन तो पूरा करो, हमारी इज्जत यहाँ जा रही है उसका नहीं। नहीं हमारी इज्जत तो है ही नहीं ना, कोई दिक्कत नहीं है। विड यू मैरी द गर्ल योर फ्रेंड्स वंस डेटेड? नो, यू आर सच अ शोविनिस्ट ह्यूमन बीइंग, आई हैव नेवर नो। इट्स नॉट अबाउट दैट। व्हाई? इफ योर फ्रेंड्स इज डेटेड एंड यू लव द गर्ल, विल यू मैरी हर? यू नेवर सेड दैट आई वुड लव दैट गर्ल। Why will you marry anyone if you don't love her? ये बच रहा है यार ये सिचुएशन। There are arranged marriages। ये बच रहा है यार। तुम arranged marriage से थोड़ा चलेगा। किस angle से arranged marriage करोगे? तुम्हारी शक्ल में लिखा है। कुछ भी हो सकता है कि family को पसंद आए कि अगर आप पांच संतान से शादी करना चाहती हैं तो पुणे में उनका घर है, कृपया उनके माता जी और पिताजी के पास जाएं, वो अरेंज मैरिज के लिए काफी इंटरेस्टेड लग रहे हैं। ओके लेट्स कंटिन्यू। कमिंग बैक टू यू गाइस आर बोथ एक्टर्स, प्रोफेशनल एक्टर्स। इफ यू गेट ऑफर्ड अ फिल्म व्हिच इज अबाउट टू बॉयज इन लव विद ईच अदर, विल यू डू द फिल्म व्हिच इन्वॉल्व्स किसिंग? ऐसी कोई लाइफ में ना ऐसे तो नहीं करना। फिल्म नहीं करोगे आप? आपको ऑफर हुई है बहुत ही सेलिब्रेटेड डायरेक्टर, कोई भी आ जाए यार, आप नहीं करोगे? नहीं। वेयर इज पार्थ विल डू अ फिल्म लाइक दैट। ऑलराइट, दिस इज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ यस और नो, बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ओके ओके, यू हैव मेट जस्ट वन ऑफ द हॉटेस्ट गर्ल्स देयर इज एंड यू हैव टेकन हर टू सम गुफ्तगू। फिर से फंसे, फिर से। बट व्हाइल डूइंग दिस गुफ्तगू सडनली द कंडोम ब्रोक। अच्छा राइट, देखो होता है। ये भी पर्सनल ऑफ कोर्स। अब कॉन्डम ब्रेक हो गया है, क्या आप कंटिन्यू करेंगे या उस लड़की को जाने देंगे? क्या किया था तुमसे पूछ रहा हूं, तुम क्या करोगे? ये सवाल यस और नो में है। यस और नो, विल यू लेट हर गो और नो? इमान कोहली, आई नो इट्स रियली डिफिकल्ट but safety comes first for that, yeah. Okay, good. आप बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल हैं दोनों के दोनों। हम बहुत मिक्स्ड आंसर्स दे रहे हैं। बहुत ही मिक्स्ड आंसर्स, which is very amazing because दो बहुत ही डिफरेंट लोग हैं। मुझे लगा था बहुत सिमिलर होंगे एक दूसरे से, पर ऐसा है नहीं। So coming back to this round of yes or no, which was a kind of mixed round where I couldn't really get to know a little bit more about you because it was a very ambiguous answers we were getting. Let's go to straight questions and straight answers. When was the first time you lost your virginity? Or are you still virgins? I don't know. No. I'm just asking. How old were you, Parth, when you first lost your virginity? I'm a virgin. You're a virgin? Yes. Okay. Salman Khan? Yes. So both Parth Samthan and Himanshu Kohli are virgins. Great. Have you ever encountered a woman where you have kissed her? Oh, screen pe kya na yaar? Yaar, screen pe aap witness ho. Puri janta witness. Sabne dekha. Uske baad bhi pooch raha. Aapne dekha, photo khichi. So, do you guys wear purity rings? Can you see any? No. You should. Mere paas kada hai. That's called the purity ring. Isse bada kya hoga yaar? क्या चीज बड़ा है? सिंबल कड़ा बड़ा है। इसका कड़ा बड़ा है और कड़ा बहुत बड़ा है। पार्थ के पास प्योरिटी रिंग नहीं है, दोनों ही दोनों वर्जिन्स हैं एंड दे बिलीव कि आप द फर्स्ट वुमन दैट यू वुड बी आफ्टर मैरिज और बिफोर मैरिज, लाइक यू विल वेट पॉसिबली आई होप फॉर आई होप टू फाइंड माय ट्रू लव। सो कैन आई, सो यस, सो यू विल हैव योर फर्स्ट sexual encounter with a woman once you are in love with her. So you've not been in love till now? No. So all the girls you might have dated, you're not really sure if you were ever in love. All right. What about you, Himanshu? Have you ever been in love with a woman? Bahut bari yaar. Bahut bari. But you have never gone ahead or did anything because you would rather wait for the right time. Is that the truth? Ja hi nahi paya aage yaar life mein. Okay. Tabhi shayad breakup bhi ho gaya hamara. Acha ki hum So, Parth Samthan ka breakup isliye hua because he refused to have sex with the girl he was dating. But it is extremely commendable to see two extremely successful
wanted young actors who have decided to stay virgins till the time they find love in their lives. Fuck off. But actually, I am no one to say this, but virginity is not really dignity, it's just lack of opportunity according to me. I have read it on the net. I have said it in school when I didn't have any action. So I thought, no, it's just very important that I'll be virgin. But no, it's very commendable that you both are virgins. And you're teaching India that it's not necessarily to be just running after girls and trying to score some action, because some of your seniors have gone ahead and told me scores which are 3 digits. Wow. So I think that's... commendable. That's commendable for some people. But I think it's more commendable for you guys to be remaining out of it by choice, because I know girls would be throwing themselves on you at this point of time. And then you guys will decide that until true love doesn't get, until then I won't do anything. It is amazing to see Parth Samthan, Himanshu Kohli, two of the most wanted guys in India today, have decided that the first time they make love, they're going to make it with the person they love. I want to know more after this break in 2 minutes. So, what happens when you have two good boys meet the bad boy of Indian television? You are on an episode of Bad Company and we have our game section. It's called... Usually this game is called Beer Pong. But what do we do when we have so clean, so straight, so straight, so two young people standing who have not seen the young. तो हमने इस गेम को थोड़ा सा ट्विस्ट किया है और इस गेम का हमने नाम रखा है करेला पोंग, बिकॉज इंस्टेड ऑफ बियर हमने इसमें डाला है करेले का जूस. करेला कुछ लोगों को खाया नहीं जाता. डू यू लाइक करेला? आर यू अ फैन ऑफ करेला? नाइदर एम आई. करेला एक बहुत ही कड़वी वेजिटेबल है जिसको खाने से मुंह में कड़वाहट भर जाती है, और जो इस समय इस ग्लास के अंदर है वो है करेले का कड़वा एंड एकदम फ्रेश जूस. सो आपको करना क्या है, बहुत ही सिंपल गेम है. द गेम इज, दिस इज द बॉल, यू हैव टू होल्ड योर बॉल इन योर हैंड, देन यू हैव टू पिक इट अप एंड बाउंस इट इनटू वन ऑफ द कप्स. ऐसे करके जानी चाहिए बॉल, यूं आनी चाहिए और इनमें से एक के अंदर जानी चाहिए. जो कोई भी सबसे पहले दो ग्लासों में ये बॉल डाल देगा वो ये गेम जीत जाएगा. बियर नहीं हो सकती यार इसमें? इसमें बियर इस... अरे तुम ऐसे काम भी करते हो हिमांश? बियर, आई थिंक बियर पीते हो. आई मीन करेले से तो वही बेटर रहेगी यार. हाँ, बट अनफॉर्चुनेटली करेला, बिकॉज आई जस्ट रियलाइज दैट गुड बॉयज शुड नॉट बी टर्न्ड बैड एट बैड कंपनी. सो लेट्स स्टार्ट. हु विल स्टार्ट फर्स्ट? चलो आई स्टार्ट. नो, बिकॉज हिमांश इज सीनियर, हिमांश विल स्टार्ट. ओके, ये क्या यार, पहले डालने दो ना उसको बॉल यहां पे. तुम्हें बाउंस करना है ना? तुम्हें बॉल डालने की जल्दी हो रही है? हां, मुझे बस गेम खेलना है. ऑलवेज हैव पेशेंस जब डालने की बात हो. स्टार्ट. ओके, ओवर टू यू. स्टार्ट. अच्छा, ओके, बाउंस. बाउंस करके इनमें से एक पे डालना है. ओके, और आप कैच कर ले अगर वो कहीं और जा रही हो तो. मिस हो गया. योर चांस. ओके, द वाटर कैच करें. दैट्स इट. अच्छा, मिस. इतना नजदीक से फेंक रहा था वो, उससे क्या फर्क पड़ता है? तो मैं भी ऐसे ही फेंकूंगा. ऐसे नहीं फेंक सकते यहां से. यार आई थिंक यहां से खड़े होके फेंकना चाहिए तो थोड़ा बेटर. ठीक है, चलो चलो चलो. वन, गुड. अब आपको क्या करना है, आप समझ गए? ये करेले का जूस एक बार में, इसे क्या कहते हैं, शॉट लगाने को क्या कहते हैं? बॉटम्स अप. इसको बोलते हैं एमसीबीसी. एमसीबीसी, बीसी इज दिस बट एमसी. चलो, बॉटम्स अप, करेला डाउन. कम ऑन, कम ऑन, कम ऑन. चीटिंग हो सकती है थोड़ी? बिल्कुल नहीं हो सकती, मैं चेक कर रहा हूँ. चलो दोस्त, साथ साथ खाई में कूदेंगे. चल चल, पी ले. Okay,
बिल्कुल खाली कर दिया इंसान ने. अब आपकी बारी है हिमांश. करारा जवाब मिलेगा तुम्हें. श्योर. लेट्स सी. आराम से हिमांश. मिस हो गया हिमांश. चलो कोई नहीं. एक और. आपकी बारी. मेरे बॉल्स खत्म हो गए. आई मीन यू शुड ऑलवेज हैव द बॉल्स. दैट्स व्हाई वी आर प्लेइंग एंड लेट्स डू इट. मिस. वो एम्प्टी वाला था ना उधर ही बाउंस हुआ. हाँ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता. आपकी बारी. अभी ये तो दो इसमें डाल. ये मिस. अब आपकी बारी. तुम क्या ऐसे, तुम ऐसे बस छोड़ के उधर बॉल कैच कर लिया. तुम्हारी बारी. वो पानी में डालो. पानी में डालो पहले. इसको लो. बहुत ही अरे बहुत ही क्लेवर कोशिश की गई थी. लेकिन एक और चांस मिलेगा. या अभी चांस तो चलता रहेगा जब तक होता नहीं. एक बार और. यार ऐसे बनता नहीं है. मत डालते नहीं तो एक बार ही बनती है. और ये रुक बहुत ही मिस हुआ पार्थ संतान से. अब बारी आई है हिमांश कोहली की. क्या ये विराट कोहली के भाई बनेंगे. फ्रॉम दिल्ली. कम ऑन. फ्रॉम दिल्ली. द दिल्ली. द दिल्ली से हिमांश कोहली फेल हुए. अब पाकिस्तान आधे महाराष्ट्र आधे सिंधी. एडिट होगा ना. दिखने में पंजाबी बहुत ही फेक है. ये हुई बॉलिंग. और अनफॉर्चुनेटली बारी वापस आई है हिमांश कोहली की. द दिल्ली वापस खेलेगा बॉल्स के साथ. वापस बारी आई पार्थ संथान की. संथान चालू. गया. ये बहुत ही टाइट मैच है. बहुत ही एकदम क्लोज बॉल्स वाला टाइट मैच. आई गॉट वन. ओके. किसी की बॉल्स टाइट हो गई हैं. आई थिंक ये करेले के जूस पीने के बाद तो डेफिनेटली हो गई. कम ऑन. वन इन. वन ऑल करने की बारी. Finally, पांच समथान करेले का जूस पिएंगे. शॉट मारा जाए. पाक. ये एक अलग ही तरह का एक्सप्रेशन था. मुर्गी वाला पाक. गेम वन ऑल हो चुका है. टंग. जो कोई भी अपनी बॉल दूसरे के ग्लास में डाल देगा वो जीत जाएगा. चलिए बॉलें उठाएं. और अब बारी है. मिस हो गए पार्थ समथान की बॉल. कम ऑन हिमांश कोहली. आप कर सकते हैं. एंड आपने कर दिया. यस. अब आप करेला पिए. कांग्रेस तो कर दिया. नहीं पहले आप करेला पिए. भाई यार नहीं पहले इसे पीजिए. शॉट लगाएं. शेयर करेंगे. नहीं, यार. अरे मैं पागल. मेरे दोस्त मेरे को पता है बहुत कड़वा है. इट्स ओके. इट्स नॉट ओके. दैट्स व्हाट. पियो. स्मेल्स लाइक. गाइस सो फार. वी विल सी यू अगेन नेक्स्ट वीक ऑन दैट कंप्लीट.